रात के सन्नाटे में कुछ कहानियाँ सिर्फ सुनने के लिए नहीं बल्कि महसूस करने के लिए होती हैं। तो स्वागत है आपका डीडी हॉरर बाइट्स पर, जहां हर लफ्ज़ के साथ डर आपका इंतज़ार कर रहा है। क्या आप तैयार हैं? तो चलिए शुरू करते हैं। रात के ठीक 12 बजे गांव के बाहर बने पुराने कुएं से एक औरत की रोने की आवाज़ आने लगी। लोग कहते थे कि उस कुएं में एक आत्मा बसती है जो हर पूर्णिमा की रात किसी इंसान को बुलाती है। लेकिन इस बार वह आवाज़ कुछ ज़्यादा ही दर्दनाक थी। राहुल, जो हाल ही में शहर से गांव आया था, इन बातों पर वो यकीन नहीं करता था। हंसते हुए उसने कहा कि मैं जाकर देखता हूँ आखिर कौन इतना डराता है गांव वालों को। हाथ में टॉर्च लिए राहुल कुएं के पास पहुंचा। ठंडी हवा चल रही थी। जैसे ही राहुल ने कुएं के अंदर झांका, उसे एक सफ़ेद साड़ी में लिपटी लड़की दिखी। उसका चेहरा धुंधला था, लेकिन उसकी आंखें, लाल जलती हुई आंखें राहुल को घूर रही थी। डर के मारे राहुल पीछे हटा, लेकिन उसके पैर जैसे जमीन में जम गए थे। तभी वो लड़की कुएं से बाहर निकलने लगी, बिना किसी सहारे के, हवा में तैरती हुई। राहुल भागना चाहता था, पर उसकी टांगें सुन्न हो चुकी थी। लड़की ने धीरे धीरे आकर राहुल के कान में फुसफुसाया, तुमने मुझे क्यों बुलाया? राहुल ने डर से आंखें बंद कर ली। जब उसने फिर से आंखें खोली, वह अपने कमरे में था। उसे ऐसा लगा कमरे की दीवारों पर अजीब सी परछाइयाँ घूम रही थी। वह लड़की अब भी उसके सामने खड़ी थी, पर अब उसका चेहरा सड़ा हुआ और आंखें पूरी तरह काली थी। अब तुम कभी वापस नहीं जा सकोगे, लड़की चिल्लाई, और फिर पूरा कमरा अंधेरे में डूब गया। अगले दिन गांव वालों ने कुएं के पास राहुल की जली हुई टॉर्च और एक फटी हुई टी शर्ट पड़ी देखी, लेकिन राहुल का कोई सुराग नहीं मिला, और कुएं से अब भी हर रात वही रोने की आवाज़ आती है। अगर ये कहानी आपको पसंद आई हो तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए। धन्यवाद।